आज रुककर खुद से एक सवाल पूछो, तुम भाग किसके पीछे रहे हो? उस दौलत के पीछे जो यहीं छूट जाएगी, या उन रिश्तों के पीछे जो वक्त आने पर अपनी पहचान बदल लेते हैं? श्रीमद् भगवद गीता का सबसे कड़वा और पहला सच यही है कि इस दुनिया में मेरा और तेरा सिर्फ एक भ्रम है। जिसे तुम अपनी कामयाबी कहते हो वो सिर्फ एक पड़ाव है, मंजिल नहीं। आज तुम्हारे पास जो सुख है वह कल दुख में बदल सकता है, और आज का संघर्ष कल तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत बनेगा, क्योंकि परिवर्तन ही इस सृष्टि का शाश्वत सत्य है। कभी सोचा है कि जब तुम टूटते हो तो दर्द क्यों होता है? क्योंकि तुम उस चीज को पकड़ने की कोशिश करते हो जिसे ईश्वर ने तुम्हारे हाथ से छोड़ देने का संकेत दिया है। कृष्ण कहते हैं कि मोह ही इंसान की सबसे बड़ी बेड़ी है। हम अपनों के लिए जीते हैं, अपनों के लिए मरते हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं कि इस रणभूमि में हर इंसान अपनी लड़ाई अकेले लड़ रहा है। तुम्हारे आंसू पोंछने वाले हाथ बहुत होंगे, लेकिन तुम्हारे कर्मों का बोझ उठाने वाला कंधा कोई नहीं होगा। इसलिए दूसरों से उम्मीद करना छोड़ दो, क्योंकि उम्मीद ही दुखों का बोझा है जिसे हम खुद रोज पीते हैं। हैरानी होती है कि हम उस देश की मिट्टी में जन्मे हैं जहां स्वयं भगवान ने हमें युद्ध के मैदान में जीवन जीना सिखाया। फिर भी हम छोटी छोटी परेशानियों से हार मान लेते हैं। हमें गर्व होना चाहिए कि हमारी संस्कृति हमें यह सिखाती है कि मृत्यु अंत नहीं, बल्कि एक नई शुरुआत है। जिस तरह तुम पुराने कपड़े बदलकर नए पहनते हो, ठीक वैसे ही तुम्हारी आत्मा ये शरीर बदलती है। तो फिर इस हार से, इस अपमान से या इस गरीबी से कैसा डर? तुम तो उस परमात्मा का अंश हो जिसे न तो समय मिटा सकता है और न ही परिस्थितियां झुका सकती हैं। उठो और अपनी आंखों से मोह का पर्दा हटाओ। हार को स्वीकार करना सीखो, क्योंकि हर हार तुम्हें जीतने का नया रास्ता दिखाती है। फल की चिंता में अपना आज मत खराब करो। तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी ईमानदारी और तुम्हारा धैर्य ही तुम्हारी असली संपत्ति है। याद रखना, जब तक तुम्हारे भीतर आत्मविश्वास की लौ जल रही है, दुनिया का कोई भी अंधेरा तुम्हें हरा नहीं सकता। अपने भीतर के अर्जुन को जगाओ और अपने कर्म के गांडीव को उठाओ। यह जीवन तुम्हारा है, इसकी कहानी तुम्हें ही लिखनी होगी। बिना रुके, बिना झुके और बिना डरे बस आगे बढ़ते चलो, क्योंकि अंत में वही बचता है जिसने अपने सत्य को जिया है। जय श्री